हेलो एवरीवन। तो आज आम शिखा एंड्रॉइड स्मार्टफोन रे किमिति कस्टम रिंगटोन रखा होची। विवो स्मार्टफोन रे किमिति रखा होची। तो फर्स्ट आम सेटिंग को जीवा, साउंड एंड वाइब्रेशन तौल को जीवा। ये अच्छी सिम 1 रखिए, सिम 2 रे रखिए। जदि हम सिम 1 रखिए तो ये करेंगे क्लिक करेंगे कस्टम रिंगटोन भर को जी। ये दुईटा ऑप्शन अच्छी, म्यूजिक रखिपारे प्लस रेकर्ड भी रखिपारे। तो म्यूजिक रे आपण जदि रखापी चाहते तो म्यूजिक आप ऐड करेंगे जहाँ भी जो गीत जो बड़ गीत अच्छी गीतटा अच्छी ट्रिम ऑप्शन अच्छी, ट्रिम भी करेंगे ये जी दरकार आप जी रखिपारे। ठीक है, ठीक ट्रिम मारिबा। ट्रिम ऑलरेडी अच्छी तो ये कमी पार। जी दरकार अच्छी से अनुसार आम सेटअप करवा, सेटअप कर नेक्स्ट डाउन करदे आप रिंगटोन रहीगला। तो आउ गोटे वे भी अच्छी, जी डायरेक्ट रखुच्च म्यूजिक रू भी रखिपारे। म्यूजिक रू ये आप जो म्यूजिक सिलेक्ट करेंगे सॉन्ग म्यूजिक सिलेक्ट करेंगे ऑप्शन को जी देन इट सेम है। डन कर देवे ओके, सिंपल जिनस। तो वीडियो केमी लगे जनइबे कमेंट करिकी। चैनल को लाइक करूँ, शेयर करूँ वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब भी करूँ। वीडियो को लाइक करूँ, सॉरी वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब करूँ, वीडियो को शेयर करूँ संगे साथी मैंने। थैंक यू, हैव ए नाइस डे।